नमस्कार डिवाइन सोल, स्वागत है आपका ऑनलाइन हीलिंग सेशन में। आज हमने 7 चक्रों के ऊपर हील किया है, स्पेशली लिगामेंट इंजरी या अगर बॉडी में कहीं पर क्रैक है तो उसके लिए भी हीलिंग पास ऑन की है। और साथ ही साथ जो हमारे त्रिदोष है, कफ, एसिडिटी और गैस, उसको भी हील किया है। तो अपना फीडबैक हमें देते रहिएगा ताकि इससे भी बेटर वीडियो हम बना सके और ये एनर्जी हर एक तक पहुंच सके। चलिए जल्दी से आज का सेशन शुरू करते हैं। रेडी? दोनों हाथ खुले, फोकस आने और जाने वाली सांसों पर। डीप ब्रीथ की हेल्प से हम रिसीविंग मोड में आएंगे, फिजिकली और मेंटली। कॉन्शियस और सबकॉन्शियस माइंड पर एनर्जी पास ऑन करेंगे मैं और डिम्पल जी। अब आपकी नर्व सेंस की हेल्प से एनर्जी पास ऑन करेंगे आपकी पूरी बॉडी में। सर से लेकर पांव तक, स्पाइनल कॉर्ड में नीचे से लेकर ऊपर सबकॉन्शियस माइंड तक। थ्रोट चक्र को क्लीन और बैलेंस करेंगे। इससे क्लैरिटी, फोकस, वायरल या इन्फेक्शन हो तो रिमूव हो जाए। किसी भी तरह का बॉडी में अगर मसल्स पेन है तो उसके लिए हीलिंग पास ऑन करेंगे। साथ ही साथ आपकी इम्यून सेल्स, रोग प्रतिकारक शक्ति डेवलप हो, क्योंकि आजकल मिक्स वेदर चल रहा है, कुछ पता नहीं चल रहा है, गर्मी है, बारिश है,
वेदर और टेम्परेचर के अकॉर्डिंग हमारी बॉडी बैलेंस होती जाए, इसके लिए एनर्जी पास ऑन कर रहे हैं। स्ट्रेस, टेंशन, डिप्रेशन और रिस्पॉन्सिबिलिटी। आपकी जो भी रिक्वायरमेंट हो, अपनी सांसों के थ्रू उस तरह की एनर्जी रिसीव करते रहिए। हम आपको मल्टीपल वे में एनर्जी पास ऑन कर रहे हैं। जो आपकी रिक्वायरमेंट होगी उस हिसाब से ये एनर्जी वर्क भी करने लगेगी। अब एक गहरी सांस लेते हुए फिर नॉर्मल ब्रीदिंग पैटर्न आपकी जो भी है उसको फॉलो कीजिएगा। अब हम एनर्जी पास ऑन कर रहे हैं आपके हार्ट चक्र पर। इमोशनल बैलेंसिंग के लिए पूरी बॉडी की जो सर्कुलेशन सिस्टम है वो मेंटेन रहे। अगर बॉडी में कहीं पर सूजन है, स्वेलिंग है, वेन ब्लॉक है, डिसलोकेटेड है, या फिर कहीं पर क्रैक है, अगर आपको लगे कि आपका दोनों में से कोई एक हाथ या दोनों हाथ बहुत भारी हो गए हैं, तो या तो अपने हाथों को झटक दीजिएगा या हर एक सांस के साथ मुट्ठी बनाइए और खोलिए एकदम आराम से। एक सांस में एक मुट्ठी बनाकर खोलनी है ताकि वो सारे ब्लॉकेजेस, नेगेटिविटी रिलीज होती जाए। 9 द्वार में से जो भी नजदीक का द्वार होगा वहां से वो रिलीज होने लगेगी। अब आपकी इंट्यूशन पावर स्ट्रॉन्ग हो, इम्प्रूव हो,
साथ ही साथ आप अपनी 5 सेंस का ठीक से और पूरा इस्तेमाल कर पाए। स्पेशली जो भी आपकी पावरफुल सेंस है उसके थ्रू। कि हमारी कुछ फिजिकल इश्यू हमारे रूटीन के कारण ही होते हैं, उसमें आपकी ट्यूशन पावर या आपकी सेंस आपको हेल्पफुल होगी। ये चीज़ आपके काम की है और ये नहीं है। तब एक गहरी सांस लेते हुए फिर से नॉर्मल अपनी ब्रीदिंग पैटर्न में आ जाएंगे। अब हम एनर्जी पास ऑन कर रहे हैं आपके सोलार प्लेक्सस पर, आपकी डाइजेस्टिव सिस्टम, स्ट्रेस, एंजाइटी, insomnia, sleeping disorder, sugar, blood pressure, और कोलेस्ट्रॉल के लिए लगता है ज़्यादातर लोगों ने कल संडे का पूरा बेनिफिट उठाया है। बस अभी एक दिन चीटिंग करना बनता है। त्रिदोष या त्रिदोस्त, गैस, एसिडिटी एंड कफ, अगर ये तीनों बैलेंस होते हैं, कंट्रोल में होते हैं, तो आपकी डाइजेस्टिव सिस्टम भी एकदम प्रॉपर वर्क करेगी। डाइजेस्टिव सिस्टम प्रॉपर वर्क करेगी तो आपका स्ट्रेस लेवल, टेंशन, वो सब भी अपने आप गायब हो जाएगा। फोकस लेवल इम्प्रूव होगा और इमोशनल और मेंटल स्टेज पे भी आप बैलेंस रह पाओगे, क्योंकि हर एक चीज कहीं ना कहीं एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई है। अब इन तीनों में से कुछ भी बढ़ता है, गैस, एसिडिटी या कफ, तो हमारा रूटीन पूरा डिस्टर्ब रहता है।
फिर चाहे हमारा काम हो, हमारा घर हो या हमारा रिलेशन हो। अब आपकी लोअर डाइजेस्टिव सिस्टम किडनी, ब्लैडर, यूट्रस, एब्डोमेन सिस्टम, अगर वेन में किसी भी तरह का ब्लॉकेज है, सीलिंग के थ्रू वो रिलीज होने लगेगा या डिसॉल्व होता जाएगा। अगर बॉडी में कहीं पर गांठ है, बबल है, जैसे जैसे उसकी लेयर बनी है वैसे वैसे ही वो लेयर रिमूव होती जाएगी। ओवरऑल फुल बॉडी जो हमारी पंच प्रकृति है वो हमारी हड्डियां, टिश्यू, मसल्स, वेन और सेल्स अगर वीकनेस ज़्यादा है तो उसे भी कवर कर रहे हैं। अगर पैरों में जलन ज़्यादा लग रही हो तो सेशन कंप्लीट होने के बाद आधा ग्लास पानी पी लीजिएगा। इससे जलन भी कम हो जाएगी और नेगेटिविटी भी रिलीज हो जाएगी, क्योंकि पानी हमारी बॉडी में फ्यूल का काम करेगा, एनर्जी को ट्रैवल करने में वो हेल्प करेगा। जितना ज़्यादा पानी होगा उतनी फास्ट एनर्जी वर्क कर पाएगी।
अब अगर कोई टॉपिक रह गया है या आपकी कोई रिक्वायरमेंट रह गई है तो उससे रिलेटेड एनर्जी पास ऑन कर रहे हैं। अपना फोकस अपनी सांसों पर बनाए रखिए। जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है फिजिकल लेवल पर, इमोशनल लेवल पर, फैमिली लेवल पर, कॉर्पोरेट लेवल पर या फाइनेंशियल लेवल पर, उस हिसाब से अपनी सांसों के थ्रू ये एनर्जी रिसीव करते रहिए। तो पूरा स्टोरेज आपकी स्पाइनल कॉर्ड में होगा। रिक्वायरमेंट के हिसाब से वो एनर्जी आपकी स्पाइन में स्टोर हो रही है या नहीं। पूरी स्पाइन आप भर पा रहे हो या आधी। और अगर कुछ भी नहीं है, सब कुछ फुलफिल हो चुका है, इस एनर्जी को वर्क करने दीजिए आपकी ऑरा बॉडी पर, आपकी इमोशनल बॉडी पर, जो आपको लंबे समय तक, कभी कभी तो लाइफ टाइम हेल्पफुल रहता है। एक गहरी सांस लीजिए। अपने इष्ट देव और कुल देवी को ग्रेटिट्यूड करेंगे। डिवाइन एनर्जी, पंच प्रकृति, पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश, पंच प्रकृति को ग्रेटिट्यूड करेंगे। अपने माता पिता, लाइफ पार्टनर और अपने नियर्स एंड डियर्स को ग्रेटिट्यूड करेंगे। धीरे धीरे अपने फ्लेक्सिबल टाइम पर रिलैक्स हो जाएंगे। थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू। डिवाइन सोल, कैसा रहा आज का सेशन? आई होप आपको फिजिकल, इमोशनल या मेंटल लेवल पर जो भी रिक्वायरमेंट होगी उस हिसाब से ये हीलिंग आपको मिली होगी। अगर आपकी दूसरी कोई रिक्वायरमेंट है तो वो आप हमें कमेंट करके बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो में उस सब्जेक्ट को ध्यान में रखकर भी हीलिंग पास ऑन की जाएगी। ऑनलाइन लाइव हीलिंग के वीडियो डेली अपलोड किए जाते हैं रात को 9 बजे। तो अगर आप अपने रूटीन काम को सब निपटा कर फ्री हो गए हो और आपको एक गाइडेड मेडिटेशन की, एक हीलिंग की ज़रूरत है ताकि आप दूसरे दिन एकदम तरोताज़ा, फिट एंड फाइन हो सको, तो उसमें ये हीलिंग आपको हेल्पफुल होगी। हर रोज़ रात को 9 बजे मैं आपका इंतज़ार करूँगा। क्या आप मेरा इंतज़ार करेंगे? चलिए मिलते हैं कल के सेशन में। तब तक कीप हीलिंग, कीप स्माइलिंग।